सो आवर नेक्स्ट टॉपिक ऑफ कंसर्न इज ब्रैक्सिज्म। ब्रैक्सिज्म जो है ग्राइंडिंग ऑफ टीथ, जिसको हम दांत पीसना बोलते हैं ना, ब्रैक्सिज्म भी एक ओरल हैबिट है जिसमें ग्राइंडिंग ऑफ टीथ फॉर नॉन फंक्शनल पर्पस, कोई बिना रीजन, कुछ इन्हें नॉक्टर्नल ग्राइंडिंग भी बोलते हैं, और ब्रैक्सोमेनिया जो है ग्राइंडिंग ड्यूरिंग द डे टाइम, दिन में भी। तो साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल स्ट्रेस जो है वो कॉज है ब्रैक्सिज्म का। ऑक्लूजल इंटरफेरेंस और डिस्क्रिपेंसीज हो जाती है, सेंट्रिक रिलेशंस और सेंट्रिक ऑक्लूजन। सेंट्रिक रिलेशन और सेंट्रिक ऑक्लूजन पे भी मैंने वीडियोस बनाए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये सब ग्राइंडिंग को प्रीडिस्पोज करते हैं। पेरिकोरोनाइटिस और पेरिडोंटल पेन इज सेड टू ट्रिगर ब्रैक्सिज्म इन सम इंडिविजुअल्स। क्लिनिकल फीचर्स, तो ऑक्लूजल वेयर फेसेट्स कैन बी ऑब्जर्व्ड इन द टीथ, फ्रैक्चर ऑफ टीथ एंड रिस्टोरेशन, और मोबिलिटी ऑफ टीथ, टेंडरनेस और हाइपरट्रॉफी ऑफ मैस्टिकेटरी मसल्स। तो अब मसल पेन होता है जब पेशेंट मॉर्निंग में उठेगा, तो TMJ जो है वो आपका पेन करेगा और डिस्कम्फर्ट होगा। तो इसका डायग्नोस कैसे करते हैं हम, कि हिस्ट्री लेंगे, तो हिस्ट्री इज इनफ। ऑक्लूजल प्रीमेच्योरिटीज देखने को मिलेगी बाय यूज ऑफ आर्टिकुलेटिंग पेपर। इलेक्ट्रोमायोग्राफिक एग्जामिनेशन भी किया जा सकता है ताकि हम चेक कर सके हाइपर एक्टिविटी ऑफ मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, कि बहुत सारे केसेस होते हैं ब्रैक्सिज्म के जो एसोसिएटेड होते हैं इमोशनल और फिजियोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेस से, इसलिए अप्रोप्रिएट साइकोलॉजिकल काउंसलिंग की ज़रूरत है, साइकेट्रिस्ट की भी ज़रूरत पड़ सकती है। हिप्नोसिस, रिलैक्सिंग एक्सरसाइजेस, मसाज भी किया जा सकता है ताकि हम मसल टेंशन को रिलीव कर सकें। ऑक्लूजल एडजस्टमेंट्स किए जाते हैं ताकि हम एलिमिनेट कर सके प्रीमेच्योरिटीज। नाइट गार्ड्स या फिर दूसरे ऑक्लूजल स्प्लिंट्स जो कवर करते हैं ऑक्लूजल सरफेस को टीथ के, ये एलिमिनेट करते हैं ऑक्लूजल इंटरफेरेंस और प्रिवेंट करते हैं ऑक्लूजल वेयर और ब्रेक द न्यूरोमस्कुलर अडैप्शन। फिर हम देखते हैं अदर जो माइनर हैबिट्स है, उसमें आ जाते हैं लिप बाइटिंग, मतलब कि लिप बाइटिंग और लिप सकिंग कभी कभी कब होती है, फोर्स डिस्कंटिन्यूएशन अगर है थंब और फिंगर सकिंग का, तो हम लिप बाइट करने लगते हैं। तो इसमें लोअर लिप इन्वॉल्व होती है मोस्टली, जो इनवर्ट्स टर्न हो जाती है क्योंकि प्रेशर लग जाता है लिंगुअल सरफेस पे मैक्सिलरी एंटीरियर्स के, और जो पेशेंट है वो एग्जिबिट करता है फॉलोइंग फीचर: प्रोक्लाइंड अपर एंटीरियर्स एंड रिट्रोक्लाइंड लोअर एंटीरियर्स, हाइपरट्रॉफिक एंड रिडंडेंट लोअर लिप या क्रैकिंग ऑफ लिप्स। तो इस हैबिट को हम इंटरसेप्टेड यूजिंग लिप बम्पर्स दैट नॉट ओनली कीप द लिप अवे बट ऑल्सो इम्प्रूव्स द एक्सियल इंक्लिनेशन ऑफ द एंटीरियर टीथ, क्योंकि अनरिस्ट्रिक्टेड एक्शन होता है टंग का। नेल बाइटिंग में, नेल बाइटिंग कोई बहुत ज़्यादा मैलऑक्लूजन कॉज नहीं करता, माइनर लोकल टूथ में इरेगुलरिटीज हो जाएगी जैसे कि रोटेशन में, और वियर ऑफ इंसाइजल एज एंड माइनर क्राउडिंग भी हो सकती है, जिसके कारण नेल बाइटिंग के कारण पीपल जो है कुछ कंट्रीज में, मिडिल ईस्ट में, उसको हम बोलते हैं नट नॉक्चरिया।